इस लड़की के मरने के बाद इसके शरीर को डबल सीमेंट से पैक करके दफनाया गया और दफनाने के बाद 3 लेयर सीमेंट और चढ़ाया गया। ऐसा इतिहास में किसी के भी शरीर के साथ नहीं किया गया है। तो इसके साथ ऐसा क्यों? क्या है ना कि दुनिया में ऐसी कई लाशें हैं कब्रिस्तान में जिसके सामने अगर आप जाओगे तो आप भी खत्म हो जाओगे। ऐसा कैसे? रेडिएशन से। आज भी कई दफन किए गए बॉडीज के अंदर रेडिएशन मौजूद है। मैरी क्यूरी उनमें से एक है जिसका फोटो मैंने आपको शुरू में दिखाया। मैरी क्यूरी एक केमिस्ट्री की वैज्ञानिक थी जिसको 2 बार नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। पर अफसोस, जब उनका एरा था तब रेडिएशन के बारे में किसी को भी नहीं मालूम था। पोलोनियम और रेडियम जैसे एलिमेंट्स के साथ ही ऐसे खेलती थी जैसे कि कोई बच्चा खेल रहा हो। और इसलिए उनका रूम, उनका नोटबुक, उनका पेन, उनका मार्कर, उनके कपड़े और फाइनली उनका शरीर भी रेडियो एक्टिव हो गया। और उनका बॉडी जहाँ पे आज दफन है वो आज भी रेडियो एक्टिव है।